अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है, सब खैर है जी। दोस्तों आज जो है हमें ये पीआर पैकेज हमें रिसीव हुआ चाइना से। तो ये उन्होंने ये भेजा है हमें, ये जो है ये डेक्स टॉय है हमारे पास, जो कि अलॉय बॉडी है इसकी और स्टेनलेस स्टील का जो है बॉल है इसका। और वो ये कहते हैं कि जी आप जो है ये ऑफिस के लिए जो है बहुत बेस्ट चीज़ है कि आप जो है एक तो वो माइंड को रिलैक्स कर सकते हैं, और दूसरा जो है आपके अगर जहन में अगर न्यू आइडियाज़ नहीं आ रहे तो आप अपने न्यू आइडियाज़ के लिए इसको यूज़ कर सकते हैं, यूटिलाइज आप कर सकते हैं, ये आपके दिमाग को रिलैक्स रखेगा। तो चलिए देखते हैं इसको कि जी ये कैसे आपके दिमाग को रिलैक्स रख सकता है। तो हम इसको सबसे पहले इसको इधर से ओपन करेंगे। तो ये है जी डेस्क टॉय, इसको आप इधर से यूं खोल लें, ठीक है। अब आप इसको ये देखिए, ये आपने अपने डेस्क पे ये रखना है और इसको जस्ट आप ऐसे ये घुमाएंगे तो आपको एक तो ये रिलैक्स रखेगा, थोड़ा स्ट्रेस फ्री हो जाएंगे आप। तो ये है जी, और क्वालिटी काफ़ी इसकी अच्छी है, स्टेनलेस स्टील में है, और जो इसकी जो बॉडी जो है वो एल्यूमिनियम की, और ये स्टेनलेस स्टील का बॉल है, और नीचे जो है ये इसके यूज़ किया गया जिसके ऊपर ये घूमता है। आपने सिंपल इसको ऐसे कर लें, ज़्यादा ज़ोर से नहीं करना, आपने ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। तो ये है जी, ये आप अगर ये प्रोडक्ट आपको ये पसंद आती है और आप इसको बाय करना चाह रहे हैं तो इसका जो लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में आपको ये मिल जाएगा, और डायरेक्ट ये चाइना से आप जो है ये कर सकते हैं ऑर्डर, और कोई भी इसकी वो ज़्यादा वो प्राइस नहीं है, बहुत ही रीज़नेबल प्राइस के अंदर है। आपको चाइना से डायरेक्ट आपको ये आपके घर पे ये डिलीवर हो सकता है, ठीक है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। और बाकी हमारा ये आप अगर ये यूट्यूब पे देख रहे हैं तो यूट्यूब को सब्सक्राइब करें। आप अगर ये जिस भी हमारे सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे आप ये देख रहे हैं उसको लाजमी फॉलो करिए, और भी हम ये मजीद जो प्रोडक्ट्स हैं उसकी अनबॉक्सिंग हम लेकर आते रहेंगे जो आपके लिए यूज़फुल होंगी और तमाम लोगों के लिए यूज़फुल होंगी। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।